दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कि हिचकी को कैसे बंद करें। हिचकी यानी कि हिकअप हमारे एब्डोमेन में डायफ्रागम की मसल का कॉन्ट्रैक्शन इरेगुलर हो गया तो हिकअप होते हैं। ज़्यादातर केस में यह 1, 2 या 4 बार होता है, लेकिन कभी कभी नहीं रुकता है। घंटे 2 घंटे या फिर एक दिन के लिए यह शुरू रहता है। ऐसे में एक काम ज़रूर करें। 1 चम्मच शुगर मुंह में लेकर 5 सेकंड तक मुंह में रखें और फिर 1 गिलास पानी के गटक जाए। इससे वैगस नर्व स्टिमुलेट होती है और हिकअप बंद हो जाती है। इसके अलावा आप एनेस्थेटिक एंटासिड सस्पेंशन इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर लिओफेन जिसका कंटेंट है बैक्लोफेन 10 मिलीग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं।